ये हम लोग आए हैं यहाँ पे बहुत एंजॉय करने के लिए, बहुत ही खूबसूरत जगह है और यहाँ पे हम लोग आए हैं, सुबह खाना वगैरह भी यहीं पे बनाया है, खाया भी है और नहाए भी हैं। यहाँ पे जगह अच्छी है, खूबसूरत है, एंजॉय के लिए आए हैं। जी, हम हरिपुर के इलाके में हमें पता चला कि इधर आबशार है, तो हम इधर अपने कज़नों के साथ आए थे। आबशार पे यहाँ का पानी भी बड़ा ठंडा है और गर्मी भी है, इधर का मौसम भी अच्छा है और सेल्फियाँ भी लिया हमने काफ़ी सारी। और ये जो आबशार है इसकी आवाज़ भी बड़ी प्यारी है। मैं पहली दफ़ा यहाँ पर आया और चार में यहाँ पे बहुत लोग एंजॉय करने आए और मैं भी यहाँ पे बहुत एंजॉय कर रहा हूँ और यहाँ पर बहुत ठंडा मौसम है और यहाँ पे बहुत एंजॉय हो रही है।